हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स बाय डॉक्टर नीलेश पर। आज हम इस वीडियो में बेनाड्रिल सिरप के बारे में जानेंगे। क्या यूज है इसका, क्या साइड इफ़ेक्ट है और कौन कौन इसे यूज कर सकता है। तो बेनाड्रिल सिरप जॉनसन एंड जॉनसन फार्मा प्राइवेट लिमिटेड फार्मा द्वारा बनाया गया है। इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो इसमें डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड 14.08 मिलीग्राम और अमोनियम क्लोराइड 138 मिलीग्राम और सोडियम सिट्रेट 57.03 मिलीग्राम और इथेनॉल 95% की मात्रा में 0.2625 ml इसके प्रत्येक 5 ml में पाया जाता है। और यह मेंथॉल बेस, मतलब इसका फ्लेवर जो है वो मेंथॉल में आता है। और इसके उपयोग के बारे में बात करें तो इसका उपयोग सर्दी खांसी एवं एलर्जी वाली सर्दी खांसी जिसमें बहुत अत्यधिक छींक आती है या नाक से पानी बहता है या सर्दी के कारण आंखों से पानी निकलता है, तो उसमें इसका उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग सूखी खांसी एवं कफ वाली खांसी, दोनों ही खांसी में इसका उपयोग होता है। इसका उपयोग करने से आपको बहुत ही जल्द आराम मिल जाता है। इसका उपयोग 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चे बिल्कुल भी ना करें और 6 वर्ष से ऊपर के बच्चों के लिए, 6 वर्ष से 12 वर्ष तक के बच्चों के लिए यह 2.5 ml से 5 ml सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम में, और 12 वर्ष से ऊपर एडल्ट में 5 ml से 10 ml सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम में आप पी सकते हैं। और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट में इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे चक्कर आना, नींद आना या फिर थकावट या कमज़ोरी महसूस होना, उल्टी आना। इस तरह की कुछ अस्थायी इसके साइड इफ़ेक्ट है जो कि स्वतः ही ठीक हो जाते हैं। ये कुछ जानकारियाँ थी बेनाड्रिल सिरप के बारे में। अगर वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगे और चैनल पर अगर आप नए हैं तो कृपया लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।